तो एक और दिन लॉकडाउन का, कुछ काम थे वो किए। सूरज बड़ा तेज़ हो रहा है आज, तो कुछ काम थे वो किए। अभी ऊबर ईट्स लेकिन उससे पहले कुछ खाना है। तो मुझे बिरयानी का बहुत दिल कर रहा था बहुत दिनों से। बिरयानी खाते हैं, चिकन 65 बिरयानी। ओ हो मस्त होती है यार, वो खाते हैं। Can I order chicken 65 biryani? Okay, what size is it? Single or family or jumbo? Just a single. Okay, just single now. What is? Thank you, my friend. Take care. Do you want the receipt for No, this? it should be fine. See you later. Thank you, man. पूरा दिन कुछ खाया नहीं था और फिर अगर आपको चिकन 65 बिरयानी मिल जाए, ओ हो क्या बात, बहुत अच्छी होती है। दो चीज़ें बतानी थी। पहला तो ये, विक्टोरिया में अब से कर्फ्यू लग गया है, तो रात के 9 बजे से सुबह 5 बजे तक आप बाहर नहीं निकल सकते। स्पेशल सर्कमस्टांसेस में निकल सकते हो, लेकिन उसके लिए भी आपको वर्कर परमिट चाहिए। सेकेंडली, मैंने लास्ट वीडियो में एक सवाल था, उसका जवाब दिया था। तो अगर आपके पास भी कोई सवाल है तो हम कोशिश करेंगे जवाब दे दें। तो सवाल ज़रूर पूछना कमेंट्स में। और फिर अब बिरयानी खाते हैं। आई एम सो एक्साइटेड। ऊबर में नहीं गए, लेकिन कुछ लेना है अभी यहाँ से कबाब, तो घर पे कबाब बनाएंगे। अबे उसका लाइट तुझे पता है ना। बिरयानी खा ली, मेरी रात का खाना है। भाई अगर आप मेलबर्न में रहते हो तो इस अंकल के पास जरूर आना। कौन सी दुकान है ये? अंबा बाजार क्लैन वेवरली। चलो बस डन है, सही है। भाई अंकल क्या बोले थे आप? नहीं बस रहे। चलो भाई ये रक्षाबंधन आ रही है, तो मुझे अगर कोई बहन पहनाना चाहती है,